Hello guys, what's up? I am Satyanarayan. I am a 2019 batch IPS, and we all know that the year 2020 has been a very challenging year. Okay, so we have been facing several crises, particularly the natural disasters. Okay, so they are nothing less than but disasters. One is the present COVID-19 pandemic situation. Another one, there was a very strong cyclone on the eastern coast of India, which devastated Bengal, particularly West Bengal. And now we are facing another challenge, and that is from the western side of the country, and it is desert locust attack. Okay, so you all people must have seen these images on the social media and in the newspapers, and there were some videos as well. So this is directly related to our syllabus in the paper 3 of GS under the heading of disaster and disaster management. Okay, so we can categorize this desert locust attack as a natural disaster. Okay, so in this video we will try to understand that what are these desert locusts, how they get developed, and how these swarms yani ki ek bada dal to ye kis tarike se generate hote hain, how they travel, and how they are a challenge to the farmers and the governments, and how we can tackle these. Okay, so this editorial was published in the Indian Express newspaper. So I will try to explain all the important facts which were present in this article. So first of all, let's try to understand what are desert locusts. Okay, hote kya hain? So they belong to the family of grasshoppers. Okay, so grasshoppers hum sab ne dekhe hain, and in the next slide we will see the picture of a grasshopper. Then its scientific name is very important. Its scientific name is Schistocerca gregaria. Sorry, बहुत मुश्किल नाम है, प्रोनाउंस कर पाना भी इतना इजी नहीं है, बट यस यू प्लीज रिमेंबर दिस टर्म ग्रीगेरिया. ओके, एंड वाई आई एम एम्फसाइजिंग ऑन इट्स साइंटिफिक नेम यू विल कम टू नो जस्ट आफ्टर टू स्लाइड्स. ओके, सो जस्ट रिमेंबर दिस टर्म ग्रीगेरिया. ओके, देन नॉर्मली दे लिव एंड ब्रीड इन द सेमी एरिड और द डेजर्ट रीजन्स. ओके, सो जो रेगिस्तानी और जो शुष्क प्रदेश होते हैं, डेजर्ट रीजन्स एंड सेमी एरिड रीजन्स होते हैं, वहां पे ये जनरली रहते हैं और ब्रीड करते हैं. ओके, एंड फॉर लेइंग एग्स, उनको अंडे देने के लिए दे रिक्वायर बेयर ग्राउंड विच रेयरली फाउंड इन द एरियाज विद डेंस वेजिटेशन. सो उनको जो रेगिस्तान है वो ज्यादा सुटेबल इसलिए होता है क्योंकि उनके लिए जो है अंडे देना काफी ईजी होता है. ओके, सो जहाँ पे ग्रीन वेजिटेशन होगी वहां पे वो अंडे नहीं दे पाएंगे, बट ग्रीन वेजिटेशन उनके डेवलपमेंट के लिए जरूरी है कि एक अंडे से जब वो मेच्योर स्टेज में एक लोकस्ट जब डेवलप होता है तो उसको ग्रीन वेजिटेशन पे रिलाई करना पड़ता है. ओके, दे प्रेफर ग्रीन वेजिटेशन required for the hopper development. okay, and hopper jo hai, this is a stage between the nymph that is hatched from the egg. so jo ande se jo nymph nikalta hai aur jo final jo adult moth hota hai jis pe jo hai wings bhi hote hain, to uske beech ki jo stage hai that is hopper. okay, so that is we can say that these desert locusts they are immature hoppers. okay, then such cover isn't widespread enough in the desert. तो आप जानते हैं कि deserts जो है वहाँ पे ज़्यादा green vegetation होती नहीं है, इसलिए जहाँ पे ये पैदा होते हैं या जहाँ पे इनकी जो initial stage होती है वहाँ से फिर ये move करते हैं उन areas में जहाँ पर जो है वो इनको green vegetation मिल जाती है. okay, so generally they develop around the areas of Horn of Africa in African continent and in Saudi Arabia and Pakistan, that we will see in the coming slide. So here I have shown the picture of a grasshopper. Okay, so you must have seen it, and as individuals their behavior is different. okay, so in the small groups they are not very dangerous. okay, but when they grow into large population, jab wo ek sath kafi ज्यादा बड़ी पॉपुलेशन में ग्रो करते हैं तो उनका बिहेवियर जो है वो चेंज हो जाता है. ओके, एंड दे ट्रांसफॉर्म फ्रॉम द सॉलिटरी फेज, सॉलिटरी फेज यानी कि जो है अकेलापन वाला जो फेज होता है, उससे दे ट्रांसफॉर्म इनटू ग्रीगेरियस फेज यानी कि एक बहुत बड़ी संख्या में वो इकट्ठे हो जाते हैं और जो उनका बिहेवियर है वो भी काफी अलग हो जाता है. ओके, एंड दे स्टार्ट फॉर्मिंग स्वॉर्म्स, स्वॉर्म्स यानी कि जिसको हम टिड्डी दल कहते हैं. ओके, सो दे स्टार्ट फॉर्मिंग ग्रुप्स. Then a single swarm can contain around 40 to 80 million adults. Okay, so आप समझ सकते हैं कि लगभग 4 से 8 करोड़ एडल्ट हो सकते हैं इन 1 स्क्वायर किलोमीटर, इन जस्ट 1 स्क्वायर किलोमीटर. सो इमेजिन इट्स अ वेरी ह्यूज नंबर. ओके, एंड दिस कैन ट्रेवल अप टू 150 किलोमीटर अ डे. ओके, 150 किलोमीटर तक ये ट्रेवल कर सकते हैं. एंड देन लार्ज स्केल ब्रीडिंग हैपेंस ओनली व्हेन कंडीशंस टर्न वेरी फेवरेबल इन देयर नेचुरल हैबिटेट, डेजर्ट और सेमी एरिड रीजंस. सो दैट इज द रीजन की जो इनका अटैक होता है वो हर साल नहीं होता है, जब
फेवरेबल कंडीशंस होती है तभी इनका डेवलपमेंट होता है. ओके, सो गुड रेन्स एंड समटाइम्स कैन जनरेट जस्ट इनफ ग्रीन वेजिटेशन दैट इज कंडीसिव टू एग लेइंग फॉर द होपर डेवलपमेंट. ओके, सो जो डेजर्ट एरियाज है अगर वहां पे अच्छी खासी बारिश हो जाती है देन इट प्रोवाइड्स अ वेरी फेवरेबल कंडीशंस. वहां पे थोड़ी बहुत ग्रीन वेजिटेशन जनरेट हो जाती है जिसकी वजह से जो इनकी एग लेइंग की जो प्रोसेस है और जो होपर डेवलपमेंट वाली जो प्रोसेस है वो काफी ईजी हो जाती है. ओके, फॉर द डेजर्ट locusts attack. Now I was emphasizing on the scientific name of the desert locust because in 2018 UPSC asked this question, why is a plant called Prosopis julifora often mentioned in news. Okay, so the options were very simple and very different. So agar aapko thoda sa bhi hint bhi agar pata hoga ki ye kis context mein aapne newspaper mein padha hoga then also you'd have been able to solve this question. So the options were its extract is widely used in cosmetics. It tends to reduce the biodiversity in the area in which grows. Its extract is used in the synthesis of pesticides. Okay, so actually I'll tell you that its real name or its common name is Simai curvellum and it's an invasive species. Okay, so during that time it was commonly mentioned in the newspaper articles that Simai curvellum is creating groundwater problems because it takes too much amount of water to grow. Okay, and then it also reduces the biodiversity in that particular area in which it grows. Okay, so invasive species we will cover in our environment series and this becomes the correct answer that it is a threat to the biodiversity. Okay, so this we have been doing in our environment series. So the point of including this question or the point of mentioning its scientific name is just to give you an hint that UPSC can ask such type of question, so please don't ignore. Okay, then in 2019 again they repeated it and they given a species name and they again asked that why this plant, particularly the Himalayan nettle plant, they also gave the scientific name, is found in news or it is in the news, and because it is a sustainable source of. Okay, so they gave these options. So if you people know, then please write the answer of this question in the comment section, why Himalayan nettle is important. Okay, let's move ahead. Now what different happened this year so that we are facing such a heavy attack of the locusts, and scientists are claiming that it is the strongest or the heaviest attack in the 27 years past 3 decades. Okay, so what are the different conditions which happened this year? So these locusts, they usually breed in the dry areas around the Ethiopia, Somalia and Eritrea. So if we see the African continent, so this is the area where these countries are located, Ethiopia, Somalia and Kenya, and here it is Eritrea. Okay, so this is known as Horn of Africa. Okay, this particular portion of Africa is known as Horn of Africa. So generally jo ye wala area hai yahan pe ye breeding karte hain. Okay, then other breeding grounds are the adjoining Asian parts, for example the country Yemen, Oman, South Iran and Pakistan se jo Baluchistan and Khyber Pakhtun wala provinces hain yahan pe bhi inke breeding grounds hote hain because these are desert conditions aur yahan pe jo hai wo dry conditions rehti hai, that's why they are favorable breeding grounds. Then many of these areas received unusually good rains in March and April, and that has resulted in large scale breeding and hopper development. So what happened is that ki ye jo area hai jahan pe breeding ke liye suitable conditions thi wahan pe achhi khasi rain ho gayi March and April mein, to it provided a very favorable ground for large scale breeding. Okay, and then these locusts started arriving in Rajasthan around the first fortnight of April. Okay, and then much ahead of the normal July October normal. So what happens is that ki generally jo Rajasthan, वेस्टर्न राजस्थान एंड गुजरात वाला हिस्सा है वहां पे जुलाई से अक्टूबर के बीच में ये जो लोकस्ट हैं वो आते हैं, बट इस बार जो है वो इसके काफी पहले यानी कि 3-4 महीने पहले आ गए. तो ऐसा इस बार वहां पे क्यों हुआ उसके भी अभी कारण जानने की कोशिश करेंगे. ओके, एंड नाउ सब्सिक्वेंटली देयर हैव बीन अराइवल ऑफ सेवरल स्वार्म्स फ्रॉम दिस ब्रीडिंग एरियाज. सो इन 2018 देयर वर अनयूजुअल साइक्लोन स्टॉर्म्स. ओके, इन द अरेबियन सी, मेकुनो एंड लुबान. ओके, सो दीज साइक्लोनिक स्टॉर्म्स दे struck the coast of Oman and Yemen respectively. उसकी वजह से वहां पे काफी ज्यादा बारिश हुई और उन heavy rains की वजह से they transformed the uninhabited desert tracts into lakes. तो वहां पे जो है वो lakes का formation हो गया और उसकी वजह से काफी सारी vegetation भी वहां पे generate हो गई. So that provided very favorable condition for the breeding of locust swarms. So जो
लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन है, इट्स हेडक्वार्टर इज इन जोधपुर। सो उसके जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने पहली बार ये फील किया कि दिस लोकस्ट दे आर गोइंग टू अटैक इन इंडिया, एंड दे फर्स्ट गोट द हिंट इन 2019-20 रबी सीजन। सो जो पिछली जो रबी सीजन थी उस टाइम पे इनको ऐसा हिंट मिला कि लोकस्ट जो है वो इंडिया पे अटैक कर सकते हैं। ओके सो इन द वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान, गुजरात एंड सम पार्ट ऑफ पंजाब दे वर अनयूजुअली सीन। ओके कुछ वहां से रिपोर्ट्स आई थी। देन उस टाइम पे जो कंट्रोल मेजर्स यूज कर लिए गए थे उसकी वजह से जो डैमेज है वो मिनिमाइज हो गया था, बट फर्दर एक्शन कुड नॉट बी टेकन बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन। सो दिस वी ऑल नो, एंड दिस स्वॉम्स रिमेंड एक्टिव इन यमन, ओमान, सिंध एंड बलूचिस्तान एरियाज। देन द प्रेजेंट स्वॉम्स दे आर द डायरेक्ट डिसेंडेंट्स एंड दे आर अराइविंग इन इंडिया इन द सर्च ऑफ फूड। ओके सो दीज लोकस्ट दे वॉन्ट टू डेवलप इन टू द मेच्योर स्टेज, दैट इज द ग्रास ओपर। सो दीज इनमेच्योर लोकस्ट दे आर कमिंग टू इंडिया इन सर्च ऑफ फूड। ओके सो दे आर इमेच्योर लोकस्ट, द करंट स्वॉम्स दे आर कंटेनिंग इमेच्योर लोकस्ट। ओके सो ये जो इमेच्योर लोकस्ट हैं इनकी खासियत ये होती है कि दे फीड वोरेशियसली ऑन वेजिटेशन, यानी कि ये जो वेजिटेशन है उसको एक तरीके से बहुत ज्यादा इस पे डिपेंड रहते हैं और इसको बहुत तेजी से खाते हैं। सो दे कंज्यूम रफली देयर ओन वेट इन फ्रेश फूड एवरी डे। तो जितना उनका खुद का वेट होता है उससे भी ज्यादा वो पर डे खा लेते हैं बिफोर दे बिकम रेडी फॉर मेटिंग। सो जब मेच्योर स्टेज में पहुंचते हैं उसके पहले पहले वो काफी ज्यादा खाते हैं। बट राइट नाउ राजस्थान डज नॉट ऑफर इनफ टू सेटिस्फाई देयर हंगर, बट बिकॉज यू नो दैट कि जो प्रेजेंट वाली जो खरीफ सीजन है वो ऑलरेडी हार्वेस्ट कर ली गई है फार्मर्स द्वारा, सॉरी रबी सीजन, और जो आने वाली खरीफ सीजन है उसकी अभी तक सोइंग हुई नहीं है। ओके सो दैट्स वाई राजस्थान में इतना कुछ ग्रीन वेजिटेशन कवर है नहीं, इसीलिए दैट इज द रीजन दैट जो अर्बन एरियाज है या वहां पे जो अर्बन एरियाज में ग्रीन कवर है उस पे अटैक कर रहे हैं। ओके सो विद द नो क्रॉप्स इन द फील्ड दे हैव बीन इन्वेडिंग ग्रीन स्पेसेस इंक्लूडिंग पार्क्स इन जयपुर एंड ऑरेंज ऑर्किड्स इन नियर नागपुर। सो व्हाट हैपेंड इज दैट जब राजस्थान और जो गुजरात का जो वेस्टर्न पार्ट है वहां पे उनको कुछ खास खाने के लिए मिला नहीं, सो दे स्टार्टेड मूविंग फर्दर ईस्टवर्ड्स। ओके और अनदर रीजन फॉर द ईस्टवर्ड मूवमेंट इज द वेस्टर्ली विंड्स। सो जो वेस्टर्न की जो वेस्ट की तरफ से जो विंड्स आती है उसकी वजह से भी इनको जो है वो काफी फायदा हुआ है आगे बढ़ने में ईस्ट, फर्दर ईस्ट की तरफ। ओके सो अपार्ट फ्रॉम द सर्च फॉर फूड देयर मूवमेंट हैज आल्सो बीन एडेड बाय द वेस्टर्ली विंड्स एंड दिस इज फर्दर स्ट्रेंथन्ड बाय द लो प्रेशर एरिया दैट वाज क्रिएटेड बाय द साइक्लोन एम्फान। सो हम जानते हैं जब साइक्लोन आते हैं तो वहां पे लो प्रेशर कंडीशन जनरेट हो जाती है और उसकी वजह से जो विंड्स का जो फ्लो है वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ था, तो जो वेस्ट की तरफ से जो भी लोकस्ट जो आए थे वो दे आर मूविंग अहेड इजिली बिकॉज दे आर नॉन टू बी पैसिव फ्लायर्स, यानी कि जो विंड की डायरेक्शन है उसके साथ फ्लाई करते हैं। ओके एंड दे जनरली फॉलो द विंड बट दे डू नॉट टेक ऑफ इन वेरी स्ट्रॉन्ग विंड कंडीशन। नाउ वॉट डैमेज दे हैव कॉज्ड टिल नाउ। ओके सो एज आई ऑलरेडी टोल्ड दैट द रबी क्रॉप हैज बीन हार्वेस्टेड। ओके एंड द फार्मर्स आर येट टू स्टार्ट देयर खरीफ सोइंग्स। ओके सो अभी तक बहुत ज्यादा डैमेज नहीं हुआ है, बट जो यूनाइटेड नेशंस का फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है दे हैव प्रिडिक्टेड दैट देयर विल बी सेवरल सक्सेसिव वेव्स ऑफ द इन्वेजन अंटिल जुलाई इन राजस्थान विद द ईस्टवर्ड सर्च अक्रॉस नॉर्थ इंडिया राइट अप टू बिहार एंड ओडिशा। सो जो फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है दे हैव प्रिडिक्टेड कि बहुत सारी सक्सेसिव वेव्स जो है इनकी आएगी एंड जो राजस्थान है वहां तक आएंगे और फिर उसके बाद में फर्दर ईस्टवर्ड जो इवन बिहार और उड़ीसा तक दे विल ट्रेवल। ओके सो दिस इज गोइंग टू बी वेरी ट्रेवलसम for the farmers and the agricultural sector. So, but after the July, there would be westward movement of the swarms because हम जानते हैं कि जुलाई के आसपास जो विंड कंडीशंस होती है साउथ वेस्ट मॉनसून की वजह से वो चेंज हो जाती है और जो विंड्स है वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ ब्लो करने लग जाती है। ओके सो बिकॉज दे फ्लो अलोंग द विंड्स सो उनकी जो वापस वेस्टवर्ड मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि राजस्थान और ये जो एरिया है वहां पे ये वापस लौट जाएंगे। एंड द प्रॉब्लम और द डेंजर इज दैट वेन दे स्टार्ट ब्रीडिंग, सब जब वो ब्रीडिंग करना स्टार्ट करेंगे देन द रियल डेंजर विल अराइज। ओके सो इफ अ सिंगल ग्रिगेरियस फीमेल लोकस्ट कैन ले 60 to 80 eggs 3 times ड्यूरिंग इट्स एवरेज साइकिल ऑफ 90 days। ओके सो दिस इज द पोटेंशियल ऑफ अ वन पर्टिकुलर फीमेल लोकस्ट एंड वी नो दैट इन वन पर्टिकुलर स्वॉम, यानी कि एक दल में जो है वो करोड़ों की संख्या में ये फीमेल होते हैं। ओके सो दैट कैन रियली बिकम ट्रबलसम। सो इफ देयर ब्रीडिंग टाइम इज कॉटरमिनस विद दैट ऑफ द खरीफ क्रॉप, जब खरीफ क्रॉप इंडिया में फार्मर्स
उगा रहे होंगे, अगर उसी टाइम पे इनकी ब्रीडिंग अगर मैच करती है तो देन इट विल रियली बिकम अ वेरी ट्रबलसम प्रॉब्लम एंड दिस हैज बीन द सिचुएशन फॉर द मक्का सोरगम एंड वीट फार्मर्स ऑफ केन्या इथोपिया एंड सोमालिया दैट वॉज एक्सपीरियंस्ड इन मार्च एंड अप्रैल. ओके सो अफ्रीकन पीपल आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम एंड इट इज नाउ प्रिडिक्टेड दैट वी विल ऑल्सो बी फेसिंग दिस. सो हाउ दिस पेस्ट कैन बी कंट्रोल्ड, तो उसके लिए जनरली जो है वो ऑर्गेनोफॉस्फेट पेस्टिसाइड्स यूज किए जाते हैं. सो जहाँ पे ये रात में रेस्ट करते हैं उन एरियाज में ऑर्गेनोफॉस्फेट केमिकल्स या जो पेस्टिसाइड्स है उनका छिड़काव किया जाता है जिसकी वजह से जो दे कैन बी कंट्रोल्ड. बट ऑन May 26 दिस इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ शुगर केन रिसर्च लखनऊ दे एडवाइज फार्मर्स टू स्प्रे द केमिकल्स लाइक लेमडा साई हेलोथ्रिन डेल्टा मैथ्रिन फाइप्रोनिल क्लोरपाइरी फॉस एंड मेलाथियोन. सो द नेम्स ऑफ दिस केमिकल इज डिफिकल्ट टू प्रोनाउंस एंड रिमेंबर बट वी शुड हैव एन आइडिया और इनकी जो रफ इमेज जो है वो माइंड में होनी चाहिए बिकॉज यूपीएससी इज आस्किंग दीज क्वेश्चन नाउ अ डेज. आई विल डिस्कस अ क्वेश्चन इन द नेक्स्ट स्लाइड. बट ऑन द May 14 सेंटर दे बैंड द यूज ऑफ क्लोरपाइरी फॉस एंड डेल्टा मैथ्रीन. ओके जो सेंटर ने है इन केमिकल्स का जो है यूज बैन कर दिया एंड मेलाथियोन जो है दैट वॉज ऑन द लिस्ट ऑफ बैंड केमिकल्स बट सींग दिस चैलेंज गवर्नमेंट अलाउड इट्स यूज फॉर द लोकस्ट कंट्रोल. ओके सो जस्ट रिमेंबर दिस नेम ऑफ दिस केमिकल्स. अगर इतना याद भी नहीं रहता तब भी एक उनकी जो रफ इमेज है वो दिमाग में बना लीजिए कि दीज आर ऑल द केमिकल्स विच आर यूज टू टेकल द लोकस्ट स्वाम्स. ओके सो देर कैन बी अ क्वेश्चन इन द प्रीलिम्स इन द अपकमिंग ईयर्स. सो स्पेशल माउंटेड गन्स आर ऑल्सो यूज टू स्प्रे द केमिकल्स ऑन द रेस्टिंग प्लेसेज एंड इंडिया हैज सम 50 सच गन्स. ओके एंड 60 मोर आर एक्सपेक्टेड टू अराइव. सो दैट इज हाउ वी आर गोइंग टू टेकल दिस चैलेंज एंड ड्रोन्स आर ऑल्सो बींग यूज दिस ईयर. ओके सो दिस इज हाउ वी आर कंट्रोलिंग दिस चैलेंज. ओके सो नाउ लेट्स डिस्कस question which UPSC asked in prelims 2019 and this question was in India the use of carbofuran methyl parathion forate and triazofos is viewed with apprehension these chemicals are used as. okay so these are also the chemicals which are used as pesticides in agriculture. so this was the answer. so just to give you a hint that UPSC nowadays asking such type of questions that's why I have mentioned all the pesticides and I am emphasizing that you should have a rough idea about these type of things. okay so you can include them in your notes. now I request you to like this video, share it with your friends and subscribe to the channel and just provide your feedback that are you getting some kind of help in understanding the newspaper editorials and you are also getting some kind of hints that how should we prepare our notes etc. okay so please write your feedback in the comment section. thank you, have a nice day.